हॅलो एवरीवन वेलकम टू माय चॅनल लर्न इंग्लिश बिंग्लिश मराठीतून इन धीस सिरीज आय विल बी अपलोडिंग दी मोस्ट कॉमनली यूज्ड वर्ब्स इन अँड अल्फाबेटिकल ऑर्डर विथ देअर मिनिंग इन मराठी अँड हिंदी अलॉंग विथ देअर वेरियस फॉर्म्स या मालिकेमध्ये मी इंग्रजीमध्ये नियमित वापरली जाणारी क्रियापदं व त्यांची विविध रूपं अक्षर अक्षरक्रमानुसार मराठी और हिंदी सांगणार आहे ये मालिका के अंतर्गत मैं अंग्रेजी में नियमित रूप से प्रयोग में आने वाली क्रियापदे और उनके अलग अलग रूप अक्षर क्रम से उनके मराठी और हिंदी अर्थ के सहित बताने वाली हूँ आई विल बी कवरिंग 10 टू maximum 15 वर्ब्स इन वन वीडियो सो दैट यू कैन बाय heart देम easily. प्रत्येक वीडियो मध्य मी दाते जास्तीत जास्त पंद्रह क्रियापदा समावेश करना है जेनेकर तुम्हें ती सहजपने पाठ करू श हर एक वीडियो में मैं 10 से ज्यादा से ज्यादा पंद्रह क्रियापदों को शामिल करूंगी जिसके वजह से आप वह आसानी से याद कर सकोगे द ऑर्डर ऑफ द वर्ब्स इज एज फॉलोज सीरियल नंबर इन्फिनेटिव मराठी मिनिंग हिंदी मिनिंग सिंपल प्रेझेंटेन्स थर्ड सिंग्युलर जेरंड ऑर प्रेझेंट पार्टिसिपल सिंपल पास्ट अँड पास्ट पार्टिसिपल क्रियापदांचा क्रम पुढील प्रमाणे आहे सिरियल नंबर अनुक्रमांक इन्फिनेटिव्ह म्हणजे मूळ क्रियापद मराठी मिनिंग मराठी अर्थ हिंदी मिनिंग हिंदी अर्थ सिंपल प्रेझेंटेन्स साधा वर्तमान काळातील रूप म्हणजे आय यू वी दे साठी जे वापरलं जातं ते आणि थर्ड सिंग्युलर म्हणजे तृतीय पुरुष एकवचनासाठी वापरलं जातं म्हणजे ही शीटसाठी वापरलं जातं ते रूप मजेरंड और प्रेझेंट पार्टिसिपल म्हणजे चालू काळातील रूप सिंपल पास्ट म्हणजे साधा भूतकाळ आणि पास्ट पार्टिसिपल म्हणजे पूर्ण काळातील रूप आगे बताए गए क्रम से क्रियापदों को बताया है सीरियल नंबर यानी क्रमांक इन्फिनेटिव यानी क्रिया का साधारण रूप मराठी मीनिंग यानी मराठी में अर्थ हिंदी मीनिंग हिंदी अर्थ सिंपल प्रेजेंटेंस यानी साधारण वर्तमान काल में आई यू वी दे ये करता जब भी यूज होता है उनके लिए प्रयोग में आने वाला रूप थर्ड सिंगुलर यानी तृतीय पुरुष एक वचन के लिए यानी ही शी इट के लिए प्रयोग में आने वाला रूप जेरांड और प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी अपूर्ण काल में आने वाला रूप सिंपल पास्ट यानी साधारण भूत काल में और पास्ट पार्टिसिपल यानी पूर्ण काल में इस्तेमाल किया जाने वाला रूप हम लोग देखेंगे सो लेट्स बिगिन सीरियल नंबर वर्ब मराठी मीनिंग हिंदी मीनिंग सिंपल प्रेजेंट थर्ड सिंगुलर जेरड और प्रेजेंट पार्टिसिपल सिंपल पास्ट एंड पास्ट पार्टिसिपल फर्स्ट इज टू अबैश टी ओ स्पेस ए बी ए एस एच टू अबैशे लज्जीत करने लज्जित करना सिंपल प्रेजेंट अबैश ए बी ए एस एच थर्ड सिंगुलर अबैशिस जेरासीपल अबैशिंग एबीएसईडी पास्ट पार्टिसपल अबैशी टू टू एबजॉ एबीएस मराठी अर्थ एखादी म्हणजे द्रव उष्णता शोषून शोषण किंवा एखादी गोष्ट समझने हिंदी मीनिंग सोख लेना सिल प्रेजेंट बी एस ओ आर बी थर्ड सिंग्युलर एब्सॉर्ब्स ए बी एस ओ आर बी एस जेर और प्रेजेंट पार्टिसिपल एब्सॉबिंग ए बी एस ओ आर बी आई एन जी सिंपल बी ई डी बी एस ओ आर ई डी थ्री टू एक्सेप्ट ए डबलसीप्टे स्वीकारने स्वीकार करना सिंपल प्रेजेंट एक्सेप्ट ए टी थर्ड सिंग्युलर एक्सेप्ट्स A -E gerund or present participle accepting A -C -E -P -T -I -N -G. simple past accepted A -C -E -P -T -E -D. past participle accepted A double -C -E -P T E D four to accompany A -double C O M P A N Y. एखाद्या व्यक्तीबरोबर किंवा गोष्टीबरोबर जाणे एकत्र जाणे बरोबर जाणे एखाद्या गायकाला किंवा वादकाला साथ करणे साथ मे जाना यांनी या फिर साथ देना अकंपनी सिंपल प्रेझेंट अकंपनी ए डबल सी ओ एम पी ए एन वाय थर्ड सिंग्युलर अकंपनीज ए डबल सी ओ एम पी ए एन आय ई एस

सतत दुखणे किंवा ठणका लागणे यानी दर्द होना सिंपल प्रेजेंट एक ए सी एच ई थर्ड सींग्यूलर एक्स ए सी एच ई एस जेर और प्रेजेंट पार्टिसिपल पार्टिपल एक सी एच आई एन जी सीम्पल पास ए सी एच ईडी पास्ट पार्टिसिपल एक्ट ए सी एच ईडी सिक्स टू अचीव ए सी एच आई e, म्हणजे प्रयत्न कष्टाने यांच्या कौशल एखादी गोष्ट या हासिल करना सिंपल प्रेझेंट अचीव ए सी एच आईवी थर्ड सिंगुलर i ए सी एच s. Gerand or present participle achieving A C H I E V I N G. Simple past achieved A C H I E V E D. Past participle achieved A C H I E V E D. 7. To acquire A A C Q U I R E. Acquire एकादी गोष्ट प्राप्त करणे मिळवणे किंवा विकत घेणे प्राप्त करना सिंपल प्रेजेंट अक्वायर ए सी क्यू यू आई आर ई अक्वायर थर्ड सिंगुलर अक्वायर्स ए सी ई ए सी क्यू यू आई आर ई एस अक्वायर्स जेरंड और पास प्रेजेंट पार्टिसिपल अक्वायरिंग ए सी क्यू यू i आर आई एन जी सिंपल पास्ट अक्वायर्ड ए सी क्यू यू i आर ई डी Past पार्टिसिपल अक्वायर्ड ए सी क्यू यू आई आर ई डी एट टू एक्ट ए सी टी एक्ट विशिष्ट काम कि कृत्य करने, कोई कार्य या कृत्य करना सिंपल प्रेजेंट एक्ट ए सी टी थर्ड सिंगुलर एक्ट ए सी टी एस और प्रेजेंट पार्टिसिपल एक्टेड ए सी टी डी नाइन टू ऐड ए डबल डी भर घाल बेरीज करने. जोड़ना या जुटाना सिंपल प्रेजेंट एड ए डबल डी थर्ड सिंगुलर एड्स ए डबल डी एस सिंग्युलेबल और प्रेजेंट पार्टिसिपल एडिंग ए डबल डी आई एन जी सिंपल पास्ट एडेड ए डबल डी ई डी पास पार्टिसिपल एडेड ए डबल डी ई डी टेन टू एड्रेस ए डबल डी आर ई डबल एस टू एड्रेस एखाद व्यक्ति का नाव व पत्ता लिखने पत्ता महत्व या लिखना या व्याख्यान देना सिंपल प्रेजेंट एड्रेस ए डबल डी आर ई डबल एस थर्ड सिंगुलर एड्रेसेस ए डबल डी आर ई डबल एस ई एस जेर ऑर प्रेजेंट पार्टिसिपल एड्रेसिंग ए डबल डी आर ई डबल एस आई एन जी सिंपल पास अड्रेस्ट ए डबल डी आर ई डबल एस ईडीपल एड्रेस्ट ए डबल डी आर ई डबल एस ईडी सो बाय हार्ट दीस आई हैव आईडेंटिफाइड टोटल फोर्टी वर्ब स्टार्टिंग विथ ए मी ए ने शुरू होना चालीस क्रियापद शोधली मैने ए से शुरू होने वाले चालीस क्रियापद ढूंढे है आई विल अपलोड रिमेनिंग थर्टी इन सबसेक्वेंट थ्री वीडियोज एंड सिमिलरली कवर रेस्ट ऑफ दी अल्फाबेट्स उर लेली तीस क्रियापद मी पु तीन वीडियो मध्य अपलोड करेल बचे हुए तीस क्रियापद में आने वाले तीन वीडियोज में अपलोड करूंगी वी विल बी लर्निंग क्लोज टू टू हंड्रेड कॉमनली यूज वर्ब्स नियमित वापरली जाणारी साधारण दोनशे क्रियापद आपण शिकणार आहोत नियमित रूप से काम मे वाले वाले दो सो क्रियापद हम सीखने वाले है सो बकअप थँक्स फॉर लिसनिंग हॅपी लर्निंग